दोस्तों ये जो लाइन देख रहे होगे आप लोग, जो इस तरफ मोड़ रही है सामने, इस तरफ जो लाइन जा रही है इधर, ये है रिंग रेलवे की लाइन। और ये बेसिकली यूज़ की जाती है मालगाड़ियों के ट्रैफिक को डाइवर्ट करने के लिए, जिससे कि नई दिल्ली और पुरानी दिल्ली पे जो है मालगाड़ी को ट्रैफिक ज़्यादा ना हो। तो जब भी दिल्ली से मालगाड़ी को निकालना होता है तो इसी लाइन को यूज़ किया जाता है। अरे हम लोग निकाल रहे हैं दया बस्ती। छुट्टी